हेलो गाइस, खान ऑटो वर्क में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि हमारी जो ब्रेक लगाने पे पिछली बैक साइड से लेदर में या फ्रंट लेदर हो, फ्रंट ब्रेक हो या रेयर ब्रेक हो, उसमें आपकी चू चू की आवाज़ आती है, जैसे कि हमारी HRTC चल रही हो उस तरीके से आवाज़ आती है। वो किस कारण आती है, आज आप इस वीडियो में आसानी से जान सकेंगे। हम वॉशिंग नहीं कराते हैं तो हमारी जो ब्रेक की केम होती है उस पर बहुत ज़्यादा डस्ट चिपक जाती है, बैठ जाती है, तो उस पर जंग लग जाती है, इसलिए हमारी चू चू की आवाज़ आने लगती है, मिट्टी फंस जाती है उसमें। तो अच्छे से वॉश कराए गाड़ी को और ऑयलिंग अच्छे से कराते रहेंगे तो आपकी आवाज़ नहीं आएगी और आपके लेदर भी लॉन्ग टाइम चल सकेंगे।